हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम जितेंद्र पटेल है। आज का टॉपिक है लिक्टस। लिक्टस के बारे में पढ़ेंगे। Liquids are a viscous liquid or oral preparation that are generally prescribed for the relief of cough। यह कफ को राहत देने में, खांसी को सहायता करने में। दे आर कंटेन मेडिकामेंट विच हैव stimulated stated or expectorant actions. Linctures should be taken in small doses, sipped and sold slowly weekly, diluted in it with water in order to have a mixture and prolonged effect of medicaments। दवाई को असरदार होता है। सिंपल सिरप जनरली यूज आर ए व्हीकल फॉर मोस्ट ऑफ द लिंचर। टोलू सिरप is prepared in certain cases because of its aromatic water and purity. Moreover, in believed to have a mid-spectral actions is कोऑर्डिनेट लिंचर ब्रिटिश फार्मास्कोपिक का है। कोडियन फॉस्फेट 3 ग्राम्स, लेमन सिरप 200 ml, बेंजिक एसिड सॉल्यूशन 20 ml, क्लोरोफॉर्म स्प्रिट 20 ml, वाटर 20 ml, कंपाउंड टेराटेरिक सॉल्यूशन 10 ml, सिरप टू मेक 1000 वाटर। इसका जो प्रोसेस होता है, बीट कोडियन फॉस्फेट एंड डिजोल्व इट इन वाटर। हीट rarely is required at benzylic acid solution, compounded tartaric gin solutions of the chloroform of spirit and the lemon syrup and adjust the volume by adding more of syrups। मतलब यह है, लिंचर चिपचिपा लिंचिड और मुंह से लिए जाने वाली दवाई है जो आमतौर पर खांसी के राहत के लिए दी जाती है। इसमें ऐसे दवाइयाँ होती हैं जिसमें शांत करने वाला, समांग एवं कफ निकालने वाला असर होता है। दवा का ज़्यादा से ज़्यादा और लंबे समय तक असर पाने के लिए लिंचट को पानी में मिलाकर बिना धीरे धीरे घूट घूट करके निकलना चाहिए। ज़्यादातर लिंचट के लिए आमतौर पर सिंपल सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। टोलू सिरप कुछ मामलों में अपने खुशबूदार गंध और स्वाद के कारण पसंद किए जाते हैं। इसके अलावा माना जाता है कि इसका हल्का कफ निकलने वाला असर होता है। क्लोडिन लिक्विड बीपीसी क्लोरीन फॉस्फेट 3 ग्राम, नींबू सिरप 200 ml, बेंजिक एसिड सॉल्यूशन 2 ml, क्लोरोफॉर्म स्प्रिट 2 ml, पानी वाटर 20 ml, कंपाउंड टेराटेरिक सॉल्यूशन 10 ml, सिरप 1000 ml बनाने के लिए क्लोरिक फॉस्फेट की तौल की जरूरत हो तो पानी में घोल धीरे धीरे गर्म करने बेंजिक एसिड सॉल्यूशन, कंपाउंड टेराटेरिक सॉल्यूशन और क्लोरोफॉर्म स्प्रिट मिलाए, नींबू का सिरप मिलाए और ज़्यादा सिरप डालकर वॉल्यूम एडजस्ट करा जाता है।